बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हुनर और आप देख रहे हैं काका आखिरी व्लॉग। तमाम 18 साल से कम और गैर मुतालिक अफराद इन चीज़ों का शौक न करें क्योंकि आपके जान के लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 223 कैलिबर की तुर्की मेड एक खूबसूरत सब मशीन गन या इसको राइफल कहते हैं या इसको पिस्टल कैटेगरी में भी आते हैं, तो इसकी अनबॉक्सिंग रिव्यू करते हैं। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये जो राइफल है ये इस तरह के पैकिंग में आपको मिल जाता है। इसके साथ अपना बक्स होता है। बक्स जो है इस तरह के कार्ड बक्स में आपको पैकिंग मिल जाता है। इसके ऊपर अगर आप देखें तो कुछ मालूमात इसकी आपको मिल जाती है। जब आप ग्रे कलर के कार्ड बक्स को ओपन कर लेते हैं तो इससे बाहर आप ये बक्स निकाल सकते हैं और इसको इस तरह से फिर आप जब ओपन कर लेते हैं तो पॉलीमर का बक्स है, काफ़ी पायदार है, जो इस तरह के पैकिंग में आपको ये राइफल खूबसूरत तरीके से पैकिंग में मिल जाता है। राइफल के साथ जो एक्सेसरीज आपको मिलती है उसमें आपको एक मुकम्मल खूबसूरत तरीके से क्लीनिंग किट आपको मिल जाता है, जो कि क्लीनिंग यानी बैरल की सफाई के लिए या इसकी एंट्रेंस जो पार्ट्स होते हैं उसको साफ रखने के लिए, सफाई करने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कंप्लीट किट इसके साथ आपको मिल जाता है। कंपनी की तरफ से प्रोवाइड करदा आपको एक खूबसूरत स्लिंग मिल जाता है और 2 मैगजीन इसके साथ आपको मिलते हैं। मैगजीन जो है ये तकरीबन 45 राउंड के 2 मैगजीन है, जिसमें आप 45 राउंड इसमें आप आसानी कैरी कर सकते हैं। मैगजीन थोड़ा सा हल्का सा ट्रांसपेरेंट ग्रीन टाइप कलर में आपको मिल जाता है, जिसमें बुलेट अगर आप रखते हैं तो हल्के से वो भी नज़र आते हैं। मुकम्मल ट्रांसपेरेंट नहीं है लेकिन हल्का सा ट्रांसपेरेंट भी है और तकरीबन 45 राउंड तक आप उसमें 2-3 बोर के आप आसानी रख सकते हैं। राइफल जो है इस तरह की खूबसूरत शेप में आपको देखने को मिल जाता है। उसका जो बट स्टॉक है ये तकरीबन कुछ 4 या 5 स्टेजेस पर आप आसानी अपने कंधे के हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट अगर इस तरह रखना चाहें तो इस तरह भी रख सकते हैं। ग्रिप की बात करें तो रबड़ ग्रिप आपको प्रोवाइड किया गया है, जो कि अगर आप हाथ में रखते हैं तो आपको ग्रिप करने से ही आपको फील होता है कि आपके हाथ में बाकी काफ़ी खूबसूरत तरीके से और कंफर्टेबल तरीके से ग्रिप बैठ जाता है। यह अगर आप देखें तो MKA 5.56 इसका जो मॉडल है या जो नंबर है कैलिबर वो लिखा हुआ आपको यहाँ पे मिल जाता है। दूसरी साइड से अगर आप देखें तो यहाँ भी इसका जो मार्क है, कंपनी मैन्युफैक्चर लोगो है, वो लगा हुआ आपको मिल जाता है। यहाँ इसको जो है हसन आर्म्स जो है तुर्की मेड इसका मैन्युफैक्चर लोगो लगा हुआ आपको मिल जाता है और यहाँ पे आपको कुछ सीरियल नंबर वगैरह मिल जाती है। यहाँ अगर आप देखें तो उसका थंब सेफ्टी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि रेडी टू फायर या सेमी ऑटो पे इसको चेंज किया जा सकता है। सेमी ऑटोमेटिक राइफल है 223 का और 223 के लाइसेंस पे आसानी इसको कैरी किया जा सकता है। राइफल जो है ये मुकम्मल M4 शेप में है। अगर यहाँ आप देखें तो इसमें तो ये छोटा सा ग्रिप यहाँ लगा हुआ है, ये निकाल सकते हैं। इस रेल पे चारों साइड पे आपको रेल दी गई है, जिस पे आप अगर लेफ्ट साइड से यहाँ पे अगर ग्रिप रखना चाहें तो भी ग्रिप रख सकते हैं, यहाँ अगर ग्रिप रखना चाहें तो भी रख सकते हैं साइड पे। और लेफ्ट या राइट साइड पे टार्च या कोई और एक्सेसरी यानी लेजर लाइट वगैरह अगर लगाना चाहें तो बआसानी लगा सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट एमिंग के लिए तो इसमें आपको ये जो है रेयर साइड और ये जो फ्रंट साइड है ये इस तरह देखने को आपको मिल जाता है। रेयर साइड पे अगर आप देखें तो ये इस तरह यहाँ आपको राइट साइड मिल जाता है और फ्रंट साइड इस तरह स्टैंडिंग ऑप्शन में आपको मिल जाता है। यहाँ आपको इसकी व्हील मिल जाती है, जो इसको राइट एंड लेफ्ट एडजस्ट कर सकते हैं और इसको अप डाउन एडजस्ट किया जा सकता है, यानी मुकम्मल एडजस्टमेंट इसकी साइड्स की हो सकती है। तो अगर आप इसको टारगेट शूटिंग के लिए फिक्स करते हैं तो हर एंगल से इसको सेट किया जा सकता है। ये आपको यहाँ से इजेक्ट का बटन दिया गया है, जिससे मैगजीन को रिलीज़ कर सकते हैं। 2 मैगजीन इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। कंपनी की तरफ से आपको 2 मैगजीन प्रोवाइड किए गए हैं। अगर हम इस राइफल की डायमेंशन की बात करें तो इसका जो सिर्फ बैरल लेंथ है तकरीबन कुछ 12 से 13 इंच तक इसका बैरल लेंथ आपको मिल जाता है। फ्रंट साइड पे अगर आप देखें तो यहाँ खूबसूरत मजल लगा हुआ मिल जाता है, जो चेंज भी कर सकते हैं, निकाल भी सकते हैं, कोई और लगाना चाहें तो भी लगा सकते हैं, ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ अगर आप माउंट रखना चाहें तो बआसानी स्कोप वगैरह लगा के इसकी लुक काफ़ी चेंज कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम्फर्टेबल राइफल है और कम्पैक्ट साइज़ में है, तो बआसानी किसी भी एक्सेसरीज के साथ आप इसको कैरी कर सकते हैं। डायमेंशन की बात करें तो तकरीबन कुछ 12 इंच तक इसका टोटल बैरल लेंथ आपको मिल जाता है। 32 इंच तक इसका टोटल साइज़ आपको मिल जाता है। एक्सटेंड कर लेते हैं तो 36 इंच तक इसकी एक्सटेंड साइज़ आपको मिल जाती है। ग्रिप्स इसकी जो हाइट है तकरीबन कुछ 8 इंच तक 7 इंच तक इसका टोटल हाइट मिल जाता है। वज़न में तकरीबन एम्प्टी मैगजीन के साथ तकरीबन कुछ 3 kg तक या 2.5 kg तक इसका टोटल वज़न आपको मिल जाता है। आजकल के मार्केट के हवाले से अगर हम इस राइफल की प्राइस की बात करें तो तकरीबन 3,50,000 से लेकर 3,60,65,000 रुपये के बीच में से इसकी प्राइस आपको मिल सकती है। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सोच में वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा।
कमेंट में अपने राय का इज़हार ज़रूर कर लीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।